राइड फॉर डेड। व्हाट्सअप पीपल, मैं हूं बलवंत सिंह टेकरी से। आप सबका स्वागत करता हूं बलवंत सिंह टेकरी में। दोस्तों आज राइड है हैशटैग राइड फॉर डेड पिताजी के लिए। मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए थे सन 2001 में, तो वो राइड है। तो हमारा JBC ग्रुप है, तो हम सभी साथ ही जा रहे हैं। हमारा JBC ग्रुप और वहाँ पे अलग अलग ग्रुप भी देखने को मिलेंगे, तो उस ग्रुप के साथ हम राइड करेंगे। पहले WTP जाएंगे, WTP से हम सीधे जाएंगे फिर स्टेज सर्किल से हवा महल से फिर आमेर से ब्रेकफास्ट करके सिर्फ अपने घर चले जाएंगे फिर। तो चलिए, तो यही राइड है। और अभी खूब सारी बाइक्स आने वाली है, सुपर बाइक्स भी आएंगी। मैं जिक्सर रेसर पे हूँ। लॉट ऑफ बाइकर्स मैन, खूब सारी बाइक्स आई हुई हैं राइड फॉर डेड के लिए। तो ये सभी बाइक्स आई हुई हैं, देख सकते हैं आप। इसमें KTM RC है और सुजुकी जिक्सर है। और ये हमारे JBC ग्रुप के मोहसिन भाई, हेलो गाइस। तो ये सभी बाइक्स आई हुई हैं और इसमें महिंद्रा मोजो भी है, अलग अलग बाइक्स हैं काफ़ी। हुसैन GT 650 भी है। ये सभी बाइक्स आई हुई हैं। ये सभी बाइक्स है जो अभी आपने देखी। काफ़ी सारे बाइकर्स हैं, सुपर बाइक भी है 3-4 जो 600 सीसी के, लगभग 600 सीसी कम से कम। तो अब हम निकल रहे हैं। पहले हम जाएंगे स्टैचू सर्किल और हमें WTP अभी के टाइम यहाँ से रवाना हो रहा है और अभी का टाइम हो रहा है 7:08 7:08 AM संडे मॉर्निंग 1 अक्टूबर। ठीक है, रेडी टू राइड इन सिटी।
सारी बाइक्स आई हुई हैं, बहुत सारी लॉट ऑफ बाइक्स। CBR 250 है ये, मोटर GP एडिशन, फुल मोटर GP एडिशन। महिंद्रा मोटो। अब मैं आपको सभी बाइक दिखा रहा हूँ जो राइड फॉर डेड के आई हुई है, राइड फॉर डेड के लिए। महिंद्रा मोटो 1 सिलेंडर है, पर आवाज़ काफ़ी बढ़िया है। और भी बाइक है, मारुति 200, हालांकि इसमें सुपर बाइक 3-4 ही है, GT 650 है,